था जैसे मैं 2 इयर्स का हो गया हूँ अभी और उम्र के हिसाब से काफी समझदार हूँ, तो जो वैवाहिक जीवन की जिम्मेदारियाँ हैं वो उठाने के लिए शायद मैं तैयार हूँ। क्या क्या क्या? शादी करा दो मेरी, चाहे कितना भी हैंडसम हूँ, एक बार उम्र निकल के फिर नहीं मिलनी लड़की मेरे को। एक बात बता, समाज में कैसा लगेगा कि बाप की शादी हुई नहीं और लड़का शादी कर रहा है? ये बड़ी अच्छी बात बोली आपने। बिना शादी के जो बच्चा है आपका, तो समाज की तो चिंता शायद आपने बहुत पहले करनी छोड़ दी है। तो मेरी शादी के टाइम पे ये समाज की बातें ना लेके आओ और मेरी शादी करवाओ।